प्री रमज़ान प्रिपरेशन के नाम पे जब भी आप लोग कोई वीडियो देखते होंगे, क्लिक करते होंगे, मैं यकीन के साथ कहती हूँ कि 90% ख़वातीन वहीं पे वीडियो को छोड़ के भाग जाती होंगी। क्योंकि उन वीडियोज़ में जो कुछ हमें दिखाया जाता है, वो हम में से कई ख़वातीन के बस से बाहर की बात होती है। तो मैं ना हमेशा की तरह अपनी बहनों के लिए कुछ ऐसा लेके आई हूँ, जो कि आपके लिए इंशाअल्लाह इंतहाई हेल्पफुल भी रहेगा और ये आपकी पहुँच से बाहर भी नहीं है। इंशाअल्लाह ये आपको पूरे रमज़ान में काम आएगा। सिर्फ़ रमज़ान में ही नहीं, बल्कि सब्ज़ियाँ जब भी सस्ती हों, जो सही मानों में घरदार औरत होती है, घर से मोहब्बत करने वाली औरत होती है, वो ये काम ज़रूर कर लेती है। इससे एक तो आपके लिए सहूलत रहती है, दूसरा अगर रमज़ान में आप इस तरह से पहले करके रख लेते हैं ना, तो इंशाअल्लाह आप रमज़ान में खूब इबादत करेंगे, आपके पास इबादत के लिए खूब वक़्त होगा। तो 3 टिप्स मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ, इनमें जो तीसरे नंबर वाली है, वो इंतहाई मसरूफ़ ख़वातीन के लिए है, जिनके बच्चे छोटे हैं या वर्किंग वुमेन हैं, वो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहेगी। तो सबसे पहले ना लहसुन के बारे में बात कर लेते हैं। लहसुन इकट्ठा आप लोगों ने छील लेना है। अगर आपका लहसुन थोड़ा आपको गीला लग रहा है, तो आपने उसको थोड़ा-सा तवे पे ड्राई रोस्ट कर लेना है। तवे पे आपने आग जलानी है, उसको लहसुन की कलियों को तोड़ के हल्का-सा तवे पे फेर देना है। उस तरह से ये होगा ना कि आपका जो लहसुन है, वो छीलने में बहुत ज़्यादा आपको आसानी रहेगी। लहसुन के साथ एक बहुत बड़ा टुकड़ा आप लोगों ने अदरक का ले लेना है। अदरक को आपने पहले लंगरी में यानी कि चटू-बट्टे में पीस लेना है, उसके बाद आपने इसको ग्राइंडर में जा डालना है। तो अदरक को कभी भी आपने ना इस तरह से ग्राइंडर में नहीं डालना, नहीं तो आपका ये जो ब्लेंडर है, वो ख़राब हो जाएगा, इसके जो ब्लेड्स हैं, वो भी ख़राब हो जाएँगे और आपकी जो मशीन है, मोटर है, वो भी ज़्यादा गर्म हो जाएगी और फिर आपकी मशीन ख़राब होने का ख़तरा है। तो उसको आपने ग्राइंड करना है ऑयल के साथ। अगर आप इसको सरसों के ऑयल के साथ ग्राइंड करना चाहें तो भी कर सकते हैं, लेकिन कुछ लोगों को इसकी खुशबू पसंद बिल्कुल भी नहीं होती, तो इस वजह से कुकिंग ऑयल में आपने डालना है। थोड़ा-सा आप चाहें तो इसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं। ऑयल डालने से ये होगा ना कि आपके लहसुन का कलर बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। जितना अरसा आप इसको फ्रीज़र में रखें, 1 साल के लिए भी आप इसको अगर फ्रीज़र में रखेंगे, तो इसका टेक्सचर और कलर बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। अदरवाइज़ आपका जो लहसुन है ना, वो फ्रिज में थोड़े अरसे के बाद काला होना स्टार्ट हो जाता है फ्रीज़र में। तो इसको आपने किसी भी शॉपर के अंदर डाल देना है। इवन कि मैं इस वीडियो में कोई ज़िप लॉक बैग का भी यूज़ नहीं करने वाली, क्योंकि मोस्टली घरों में ज़िप लॉक बैग नहीं होते। हम इसको घर में किस तरह से लॉक करेंगे, वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। सिंपल आप लोगों ने कोई भी मोम का शॉपर ले लेना है। उसको आपने इस तरह से अंदर लहसुन डालने के बाद थोड़ा-सा ऊपर की तरफ टर्न कर लेना है और लाइटर की मदद से आपने इसको पूरे को लॉक कर लेना है। जैसे-जैसे आप लाइटर यूज़ करते जाएँगे, इसको आपने साथ-साथ प्रेस करते जाना है। ईज़िली आपका लॉक वाला बैग घर में तैयार हो जाएगा, ठीक है? इसको आपने फिर फ्रीज़र में रख देना है और आपने थोड़ी देर के लिए 1 घंटे के लिए इसको फ्रीज़र में रखना है। उसके बाद जब ये थोड़ा-सा हार्ड हो जाएगा, फिर आपने इसमें मार्किंग कर लेनी है। मार्किंग करने से आपको फ़ायदा ये होगा कि आपने जब भी यूज़ करना होगा, आप इसकी एक छोटी-सी टुकड़ी काट लेंगे अपने एक सालन के एक हांडी के हिसाब से। तो मैंने ये 30 बना के रख लिए हैं, यानी कि ये मुझे पूरे रमज़ान के लिए इनफ़ हैं। और इसके बाद प्याज़ की बारी आती है। प्याज़ को आपने बारीक स्लाइसेस में कट कर लेना है। जितना बारीक आपसे हो सके आपने इसको कट करना है। उसके बाद आपने इसको किसी खुली परात के अंदर डाल देना है और जितना ज़्यादा हो सके आपने इसको सख्त हाथों की मदद से ना इसके लच्छे अलग कर लेने हैं। लच्छे अलग करने से ये होगा कि आपका ऑयल कम यूज़ होगा और ये बहुत जल्दी से आपका जो काम है वो कंप्लीट हो जाएगा। जितना ज़्यादा आपके लच्छे बारीक होंगे, उतना ही आपका काम आसान होगा। तो मुझसे थोड़ा-सा लच्छे मोटे कट गए थे। उसके बाद आपने चूल्हे पे कढ़ाई या कोई भी बर्तन चढ़ा लेना है। उसके अंदर आपने ना 1 कप के करीब कुकिंग ऑयल डालना है। अब आपने यहाँ पे बिल्कुल भी परेशान नहीं होना कि आपका इतना ज़्यादा जो ऑयल है या घी है वो ज़ाया हो रहा है। आपका एक कतरा भी इसमें से ज़ाया नहीं होगा। बमुश्किल आपके 2 चम्मच इस्तेमाल होंगे, बाकी सारा घी आपको मैं ऑयल वापस निकाल के दिखाऊँगी। तो इसको आपने साथ-साथ घुमाते हुए फ्राई करना है मीडियम टू लो फ्लेम के ऊपर। आपकी फ्लेम बिल्कुल भी हाई नहीं होना चाहिए, वरना कुछ प्याज़ कच्चा रह जाएगा, कुछ जल जाएगा। इसको आपने फ्राई होने के लिए छोड़ देना है, साथ-साथ आपने हाथ चलाते रहना है और चम्मच को चलाते रहना है। साथ ही आपने धनिया और मिर्चों को भी बारीक कट करके ब्लेंडिंग जार के अंदर डाल देना है। साथ में थोड़ा-सा पुदीना भी आपने ज़रूर ऐड करना है, आपके हाज़मे के लिए, स्टमक के लिए बहुत ज़्यादा ये बेस्ट चीज़ है। थोड़ा-सा आपने इसमें पानी डालना है, बारीक सा इसका आपने एक पेस्ट तैयार कर लेना है। ये वो काम है जो मेरी बहनें अगर एक दिन मेहनत करके ये काम कर लेती हैं ना, तो इंशाअल्लाह पूरा महीना आपके लिए इतनी सहूलत रहेगी कि आप लोग मुझे दुआएँ देंगी। तो ये वो काम है जो आपको रमज़ान में ज़रूर कर लेने चाहिए। एक दिन की मेहनत, पूरे महीने की सहूलत। बिल्कुल फ़ाइन, इसका जो मैंने पेस्ट है वो तैयार कर लिया है। आइस क्यूब्स की जो ट्रे होती है उसके अंदर आपने इसको डालना है। अब यहाँ पे मैं आपको एक और बात भी बता दूँ, अगर आप लोग चाहें तो इसको एज़ इट इज़ रख सकते हैं फ्रीज़र के अंदर, लेकिन अगर आपको स्टोरेज का मसला है, आप चाहती हैं कि आपके फ्रीज़र में
जगह भी मेंटेन रहे, तो फिर आपने इस तरह से करना है कि इसको रखे नहीं रहने देना। 4 से 5 घंटे के बाद जब ये अच्छे से फ्रीज़ हो जाएँ, फिर आपने कुछ देर के लिए इनको निकाल के बाहर रख देना है। अच्छा, ये अगर आप 15 भी बना लेते हैं ना, तो ये आपके लिए 30 दिन काफ़ी होगा, क्योंकि जो एक बार हम थोड़ी-सी चटनी बनाते हैं वो 2 दिन चल जाती है। एक दिन बना के फ्रिज में रखिए, अगले दिन भी वो यूज़ हो जाती है। इससे ज़्यादा आपको रखनी भी नहीं चाहिए। अच्छा, फ्रीज़र में रखने के बाद जो हमारा लहसुन है वो इस फ़ॉर्म में आ गया है। अब इसके आप लोग देख सकते हैं कि क्यूब्स को, यानी कि इनकी टुकड़ियों को अलग करना कितना आसान हो गया है। एक हांडी के लिए आपने एक टुकड़ी निकाल दी, उसको साइड पे रख दिया, खाना बनाने से आधा घंटा, पौना घंटा पहले। तो आपका ये जो लहसुन है सॉफ्ट हो जाएगा और ये जो आपके क्यूब्स हैं चटनी वाले, ये भी रेडी हैं। अब आपने इनको भी 1-2 घंटे पहले निकाल के रख देना है। इसके अंदर दही मिक्स करना है, आपकी चटनी तैयार, आपका लहसुन तैयार। अब रमज़ान में आपके लिए कितनी सहूलत होगी। प्याज़ को भी हम लोगों ने तैयार कर लिया है। प्याज़ वाली चीज़ तो मुझे बहुत पसंद है, क्योंकि वो लड़कियाँ, जो वो औरतें, मेरी बहनें जो कि जॉब करती हैं, वो रोज़-रोज़ इस तरह से आके मसाले और तड़के नहीं बना सकती, तो उनके लिए ये ज़बरदस्त आइडिया है। आपने एक ही बार प्याज़ को फ्राई कर लिया। मैंने 1 किलो प्याज़ को आप लोगों के सामने फ्राई किया है, और उसको 1-1 चम्मच भी अगर मैं डालूँगी, मेरी 1 हांडी के लिए काफ़ी होगा। अब ये भी हमने क्यूब्स जो थे वो शॉपर में डाल के रख लिए हैं। अगर आप चाहें तो इनको भी किसी ज़िप लॉक बैग के अंदर डाल के रख सकते हैं। उसका ये फ़ायदा होता है कि आपके पास ना जो जगह है वो काफ़ी मेंटेन रहती है। ज़िप लॉक अगर आप बैग यूज़ करते हैं, ऊपर-नीचे को रखेंगे, तो स्टोरेज का मसला आपके लिए बिल्कुल भी नहीं होगा। अच्छा, प्याज़ हमारे इस तरह से फ्राई हो चुके हैं। अगर आप इनको ज़्यादा खुले ऑयल के अंदर फ्राई करेंगे तो ये और भी ज़्यादा अच्छे से ब्राउन हो जाएँगे, जल्दी से क्रिस्पी हो जाएँगे। लेकिन मैंने थोड़ा कम ऑयल यूज़ किया है, उसको भी मैं आपको वापस निकाल के दिखाती हूँ। अब कोई सा भी मैं कप ले लूँगी, ना तो इसका टेस्ट ख़राब हुआ है, ना ही इसका कलर ख़राब हुआ है, बिल्कुल साफ़-सुथरा ऑयल है। इसको भी मैं हांडी में दोबारा यूज़ कर सकती हूँ। बमुश्किल हमारे जो हैं वो 3 से 4 टेबल स्पून यूज़ हुए हैं इसको फ्राई करने में। तो इसको हम लोगों ने वापस निकाल लिया। अब इसको आप लोग चाहें तो टिश्यू पेपर के ऊपर रख के थोड़ा-सा ड्राई कर सकते हैं प्याज़ को। जब आप लोग दोबारा हांडी बनाने के लिए इस प्याज़ को यूज़ करेंगे, उसके अंदर आपको ना ऑयल कम यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि ये पहले से ऑयली प्याज़ है, इसको हमने ऑयल के अंदर फ्राई कर रखा है, तो ऑयल आपका थोड़ा-सा कम ही यूज़ होगा। इसको अच्छे से सारा ऑयल ड्रेन करने के बाद, कोई भी आपके पास एयर टाइट बॉक्स हो, उसके अंदर आपने इसको डाल देना है। और ये जो आपको थोड़ा-सा नज़र आ रहा है ना, ये 10 से 15 दिन के लिए काफ़ी होगा। क्योंकि जब इसको आप हांडी में डालेंगे, आपका मसाला काफ़ी थिक हो जाएगा, फिर आपको पता चलेगा कि आपकी मेहनत बिल्कुल भी ज़ाया नहीं हुई। आपको अगर मेरी मेहनत, ये वीडियो ज़रा भी पसंद आई है किसी भी लिहाज से, तो आपने चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक ज़रूर करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।